वेलकम टू फासुमा किचन। आज हम लोग डिश नहीं बनाएंगे। ये बेहतरीन आयुर्वेदिक होममेड मेडिसिन है। ये काफ और सर्दी के लिए बहुत अच्छा ड्रिंक्स है। ये छोटे बच्चे से और बड़े लोग तक पी सकते हैं। इसमें ये प्योरली आयुर्वेदिक है। ये अवेलेबल जड़ी बूटी से, ये सब दुकान में मिलता है, वो लेके हम लोग बनाए हैं। तो दोस्तों, हमारे फासुमा किचन चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको सर्दी और खांसी के लिए आयुर्वेदिक तरीके से काढ़ा किस तरीके से बनाया जाता है ये बताएंगे। आप इस तरीके से घर पर ही फ्रेश काढ़ा बनाकर अपने बच्चों को भी पिला सकते हैं और आप भी पी सकते हैं। ये बहुत ही लाभकारी होता है। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है अदरक के टुकड़े, जीरा खांसी में बहुत गुणकारी होता है। तुलसी के पत्ते में बहुत सारे अच्छे गुण होते हैं जो कि बहुत सी बीमारियों को ठीक करते हैं। पानी लिया है हमने 1 गिलास, काली मिरी और 1 दालचीनी का टुकड़ा, शक्कर ली है थोड़ी सी और लौंग। अब हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। अब 1 गिलास हमने ले लिया है, इसमें हम डालेंगे काली मिरी के दाने, लौंग, अदरक के कटे हुए टुकड़े और जीरा। अब इसे हम अच्छे से थोड़ा कूट लेंगे। इसे हमें थोड़ा मोटा मोटा कूटना है। तो देखिए, अब हम इसे देख लेते हैं। देखिए, इस तरीके से अच्छा सा मोटा सा हमने इसे कूट लिया है थोड़ा। अब हम इसे बनाएंगे। अब हम गैस ऑन करेंगे, टोप रख देंगे गैस पर। टोप में हम पानी डालेंगे। 1 गिलास पानी हमने लिया है यहाँ पर। आधा गिलास पानी हम और ले लेंगे। आधा गिलास और डाल दिया है हमने पानी। अब हम पानी में हमने काली मिरी, लौंग, जीरा और अदरक कूट लिया था, वो हम डाल देंगे पानी में। पानी में मिला लेंगे अच्छे से। 1 दालचीनी का टुकड़ा हमने लिया है, वो भी हम डाल देंगे, खांसी के लिए अच्छा रहेगा। और तुलसी के पत्ते, इसे भी हम पानी में डाल देंगे, मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे अच्छे से बॉईल होने देंगे। 1.5 गिलास हमने पानी डाला है, 1.5 गिलास का हमें 1 गिलास करना है, इतना हम इसे उबलने देंगे। देखिए, ये अच्छे से उबल रहा है काढ़ा हमारा। दालचीनी और लौंग और काली मिरी का कलर भी इसमें अच्छा सा आ चुका है। इसे हम थोड़ी देर और पकने देंगे। ये काढ़ा हमारा अच्छे से उबल चुका है। 1.5 गिलास का 1 गिलास हमने इसे कर लिया है। अब हम गैस ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। देखिए, काढ़ा हमारा अब ठंडा हो चुका है। अब हमने 1 गिलास ले लिया है, काढ़ा हम छान लेंगे गिलास में। अब इसमें हम शक्कर मिला देंगे। अपने टेस्ट के हिसाब से आप शक्कर मिलाइए। शक्कर मिलाने पर बच्चे इसे आसानी से पी जाएंगे। इसका टेस्ट बच्चों को अजीब नहीं लगेगा। अच्छे से शक्कर मिक्स कर लेंगे। देखिए, हमने सर्दी खांसी का आयुर्वेदिक तरीके से काढ़ा बना के तैयार किया है घर पर ही। ये बहुत फ्रेश है। आप इसे दिन में 2 बार पीजिए 3 दिन लगातार, तो आपकी सर्दी खांसी छूमंतर हो जाएंगी। आप इसे बच्चों को भी पिला सकते हैं। ये बहुत अच्छा है सेहत के लिए। तो आप इसे ज़रूर बनाइए, पीजिए और पसंद आया तो हमारे फासुमा किचन चैनल को ज़रूर लाइक कीजिए। थैंक यू।